हाय एवरीवन, मायसेल्फ अंकित मलिक, आपका होस्ट और दोस्त गुड़गांव माई शॉप डील में आज फिर आपके सामने हूँ एक नए प्रोजेक्ट का रिव्यू लेके, एक नए प्रोजेक्ट का आइडेंटिफिकेशन लेके। इट्स बीन अ रिसेंटली लॉन्च प्रोडक्ट फ्रॉम वन ऑफ द मोस्ट सुपर लग्जरी कमर्शियल ब्रांड ऑफ द गुड़गांव, विच इज़ कंसिडर्ड एज इन बैंग ऑन सेक्टर 66 ऑन द M3M गोल्फ स्टेट रोड। सो आई एम टूडे स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द कमर्शियल ऑफ इलान द एम्पायर। So this is the product which we are speaking of currently, and it is a recently launched product. They recently got the RERA certification for this product. So आज मैं दिखाऊंगा आपको इस product की location, इस product का overall view, इस product का पूरा internal campus, इस product की specifications, nearby vicinity, nearby locality, कौन कौन से products इसके vicinity में हैं, and क्या आपको इस product में कितनी जल्दी invest करना चाहिए to get the maximum return out of this product. So let me take you first through the entire site of the product of Elan Empire so that you get an idea that how beautifully they have launched this successful product Elan the Empire. So currently I am standing on the main 84 meter wide road which is M3M Golf Estate Road. आप मेरे सामने देख रहे हैं विच इज़ M3M Golf Estate, विच इज़ द रेडी टू मूव इन लग्जरी रेसिडेंशियल प्रोडक्ट्स फ्रॉम द पोर्टफोलियो ऑफ M3M एंड हैविंग अ जेंट्री रिसाइडिंग फ्रॉम 3.5 CR टू 18 CR फॉर द सुपर लग्जरी दिस सुपर लग्जरी प्रोडक्ट। दिस इज़ यू आर सींग इज M3M Latitude. इट इज़ वन ऑफ द टॉलेस्ट रेसिडेंशियल टावर इन गुड़गांव बाई द M3M पोर्टफोलियो एंड इट्स कंस्ट्रक्शन इज बींग डन बाई टाटा प्रोजेक्ट्स। So this is the product of Elan Empire. It is in front of, this is a very highly densely populated gentry of backside में जो आप देख रहे हैं, you are seeing the MR Marbella Villas and पीछे जो आप ये super luxury towers देख रहे हैं, this is of the Victory Valley. So let me take you inside the site, the gallery, the campus of the project of Elan the Empire. So this is the entire site of the project. It is one of the luxury and the super luxury product of the Elan Empire, recently launched day before yesterday. So let me show you the entire campus of the Elan Empire project in the portfolio, and this is the actual site of the Elan Empire. So agar hum location ki baat kare to it is the most primest location on the golf course extension road, and the land parcel is totally cleared by the Elan Empire, and it is surrounded by one of the top notch gentries in this product. तो अगर हम इस प्रोडक्ट की बात करें, नियर बाई ऑफिस स्पेसेस की बात करें कि व्हाट आर द ऑफिस स्पेसेस इन द नियर बाई विसिनिटी, सो इन फ्रंट ऑफ दिस विच यू आर सीइंग द टॉलेस्ट बिल्डिंग दैट इज़ M3M IFC, M3M फाइनेंशियल सेंटर हुज कंस्ट्रक्शन इज बीइंग डन बाई डोका विच हैज़ डन द कंस्ट्रक्शन ऑफ बुर्ज खलीफा दुबई। अलॉन्ग विद दैट यू आर सीइंग द M3M कॉस्मोपॉलिटन ऑफिस स्पेसेस, दैन यू आर सीइंग द स्पेस बिजनेस पार्क, प्लस यू आर सीइंग द कंस्ट्रक्शन ऑफ AIPL जॉय सेंट्रल सिग्नेचर टावर ऑफिस स्पेसेस, एंड इन फ्रंट ऑफ दिस यू आर सीइंग द कंस्ट्रक्शन ऑफ M3M स्काई सिटी, M3M डीओ हाइट्स, दिस इज द जेंट्री, दैन यू ऑल्सो एन्जॉय द कॉर्पोरेट ऑफिस ट्रैफिक ऑफ AIPL सिग्नेचर टावर इन AIPL जॉय सेंट्रल। सो अगर हम नियर बाई विसिनिटी और नियर बाई कैचमेंट एरिया की बात करें तो दिस इज़ MR Marbella Villas, स्टार्टिंग फ्रॉम 5.5 CR एंड रेंजेस टू 8 CR. सो दिस इज़ द सुपर लग्जरी प्रोडक्ट। बैक साइड में जो आप टावर्स देख रहे हैं दैट इज़ ऑफ IDO Uptown. इट इज़ रेडी फॉर पोजेशन, दे ऑलरेडी हैंडेड ओवर द पोजेशन। उसके अलावा बैक साइड में यू आर सीइंग द IDO विक्ट्री वैली एंड देन यू आर सीइंग M3M Merlin ऑल्सो। सो दिस इज़ द beautiful campus of Elan the Empire, and it is the super luxury high street retail market with a combination of high street retail, with a combination of food courts, plus with a combination of office spaces. So agar hum location ki baat kare to it is direct connectivity through the 84 meter wide road which is M3M Golf Estate. Agar aap golf course extension road se aa rahe hain to St Xavier se you take the right and you reach this location. So this is the most prominent location. Agar hum baat kare, so recently MR has launched the Marbella phase 2 plots in this project in the vicinity in sector 66 at a price of 1.5 lakh rupees per square yard,
एंड दे हैव सोल्ड विद इन अ मंथ एट द टाइम ऑफ लॉन्च. सो अगर मैं नियर बाई कैचमेंट की बात करूँ, नियर बाई जेंट्री की बात करूँ, सो M3M गोल्फ इस्टेट के ठीक सामने ये प्रोजेक्ट है. दिस प्रोजेक्ट इज एग्जैक्टली इन फ्रंट ऑफ M3M गोल्फ इस्टेट विच कैटर्स द सेंट एंड्रयू टावर, M3M लैटिट्यूड, M3M पोलो स्वीट्स, M3M पेनोमा स्वीट्स, M3M फेयरवे ईस्ट, M3M फेयरवे वेस्ट एंड द अपकमिंग ट्रम्फ टावर. सो ट्रम्फ टावर जो आप सामने देख रहे हैं, जो कंस्ट्रक्शन चलता है वो आप सामने देख रहे हैं, दैट इज़ द कंस्ट्रक्शन ऑफ द टू टावर्स ऑफ द ट्रम्फ टावर विच लाइज इन साइड द M3M गोल्फ इस्टेट. तो अगर मैं बात करूँ इस प्रोडक्ट मिक्स की कि एलान एम्पायर के अंदर क्या क्या प्रोडक्ट मिक्स हैं, क्या इसका कॉन्फिग्रेशन है, हाउ दिस प्रोडक्ट वुड बी कम इट आउट, अभी आप किस चीज़ में इन्वेस्ट कर सकते हैं, किस पोर्टफोलियो को आप बेटर कैटर कर सकते हैं एलान एम्पायर के अंदर. सो ग्राउंड फ्लोर पे डबल हाइट शॉप है, ग्राउंड फ्लोर हैज़ द डबल हाइट शॉप रिटेल शॉप्स बेसिकली, दैन यू हैव द लोअर ग्राउंड फ्लोर, दैन फर्स्ट फ्लोर ऑल्सो कैटर द रिटेल आउटलेट्स इन एलान एम्पायर. सो लोअर ग्राउंड, ग्राउंड एंड फर्स्ट फ्लोर आर बेसिकली डेडिकेटेड फॉर द रिटेल शॉप्स ऑफ सुपर हाई एंड ब्रांड्स. दैन योर सेकेंड फ्लोर कम्स टू the food court, restaurant and breweries, and above second floor they have the premium A grade office spaces. So aap food court mein invest kar sakte hain because jo office space ka sara crowd hai wo by default will come on the food court, restaurant and brewery to enjoy the meals in the lunch hour. So by default one of the safest investment in this product is the food court which you can cater it out. उसके अलावा यू कैन इन्वेस्ट इन द लोअर ग्राउंड रिटेल ऑल्सो विच कैन बी कम द हाइपर मार्केट, द सुपर मार्केट लाइक स्पेंसर, लाइक लोधी, लाइक रिलायंस स्मार्ट, लाइक दैट इन द लोअर ग्राउंड एरिया. ग्राउंड ऑफ फर्स्ट फ्लोर की अगर बात करें तो ग्राउंड ऑफ फर्स्ट फ्लोर पे यू कैन हैव द हाई एंड लग्जरी ब्रांड्स लाइक पेंटालूम्स, लाइक लिए फिलिप्स, लाइक एलन सोली, सच टाइप ऑफ ब्रांड्स वुड बी देयर ऑन द रिटेल इन द ग्राउंड एंड ऑन द फर्स्ट फ्लोर. सेकेंड फ्लोर की बात करें तो सेकेंड फ्लोर पे मल्टी क्यूजीन रेस्टोरेंट्स होंगे और आपके फूड कोर्ट्स होंगे. फॉर एग्जांपल हल्दीराम, बीकानेर वाला, सबवे, बर्गर किंग, मैकडोनल्ड्स, कैफे दिल्ली हाइट्स, इस तरह के ब्रांड्स होंगे सेकेंड फ्लोर पे. और उसके ऊपर पूरी फ्लो प्लेट होगी ऑफिस स्पेस की. सो सेकेंड फ्लोर से लेके नाइन्थ फ्लोर तक, फ्रॉम थर्ड फ्लोर टू नाइन्थ फ्लोर, देयर विद द फ्लो प्लेट ऑफ ऑफिस स्पेसेस विच कैन बी लीज इट आउट टू वन सिंगल ब्रांड और द सुपर लग्जरी कोवर्किंग स्पेसेस लाइक योर वी वर्क, लाइक योर द ऑफिस पास और द एग्जीक्यूटिव सेंटर. सो अगर हम एज अ प्रोडक्ट मिक्स की बात करें तो मेजर द जेंट्री विच इज़ रिसाइडिंग इन दिस प्रोजेक्ट, अगर मैं जेंट्री की बात करता हूँ तो MR पाम ड्राइव इज़ वेरी नियर बाई, दैट टिकट साइज स्टार्ट्स फ्रॉम 2 crore टू 8 crore. अगर मैं बात करूं इसके ठीक सामने जो आप कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं विच इज़ M3M स्काई सिटी विच हैज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ M3M डिओ हाइट्स, M3M स्काई सिटी एंड M3M हाइट्स, जिसकी जेंट्री 1.3 crore से लेके 2.25 तक की जेंट्री है. सो इट ऑल्सो कैटर्स द जेंट्री ऑफ M3M डिओ हाइट्स, M3M स्काई सिटी. उसके ठीक सामने जो आप देख रहे हैं दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट टॉक्ड अबाउट प्रोजेक्ट ऑफ द गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड, द सुपर लग्जरी प्रोडक्ट फ्रॉम द सुपर लग्जरी ब्रांड ऑफ M3M गोल्फ इस्टेट. तो अगर M3M गोल्फ इस्टेट की बात करें तो 120 से ज़्यादा नेशनैलिटीज़ आज की डेट में M3M गोल्फ इस्टेट के अंदर रहती हैं. दो क्लब हाउसेज हैं, जो क्लब VIP क्लब है एंड द अनदर क्लब दैट कैटर्स द एंटायर जेंट्री. उसके अलावा सेंट एंड्रयू टावर जो आप देख रहे हैं, स्नेक शेप क्लब हाउस जो आप देख रहे हैं, वो सेंट एंड्रयू टावर के टॉप पे है, जिसमें 6000 स्क्वायर फिट का साइज़ है एंड इट स्टार्ट्स फ्रॉम 6 crore ऑनवर्ड. तो दैट इज़ द प्रोडक्ट जिसके टॉप पे तीन फ्लोर पे क्लब है, दैट इज़ द सेंट एंड्रयू टावर. प्लस जो आप ये देख रहे हैं दैट इज़ M3M लैटिट्यूड, जो डिज़ाइन किया है वाओ आर्किटेक्ट ने, कंस्ट्रक्शन किया है टाटा प्रोजेक्ट्स ने एंड टॉप के तीन फ्लोर पे इनका क्लब हाउस है. दैट ऑल्सो स्टार्ट्स फ्रॉम 2.5 टू 3.5 crore अप्रॉक्सीमेटली ऑफ द लैटिट्यूड. तो जो M3M गोल्फ इस्टेट की जेंट्री है दैट स्टार्ट्स फ्रॉम 3 crore ऑनवर्ड्स टू 15 crore फॉर द बिगर साइज एंड द पेंट हाउसेज विद 150 नेशनैलिटीज़. प्लस जो ट्रम्फ टावर है, जो आप सामने कंस्ट्रक्शन चलता हुआ देख रहे हैं ऑफ द ट्रम्फ टावर विच इज़ अगेन द सुपर लग्जरी 250 अपार्टमेंट्स कैटर बाय वन ऑफ द टॉप नॉच डायरेक्टर, म्यूजिशियन, सिंगर्स और द बिजनेस कॉरपोरेट हब, वो भी इस प्रोजेक्ट के ठीक सामने है, वो भी आपके एलान एम्पायर के ठीक सामने से एंटर करेंगे इन दिस प्रोडक्ट. प्लस द कॉरपोरेट हब ऑफ M3M टी पॉइंट, देन वी हैव आईलियो विक्ट्री वैली
which is again construction by Shapoorji. They already delivered the these luxury apartments in the campus. 25 acre ka campus hai, 1000 apartments hai, gentry from 2 crore to 8 crore hai. उसके अलावा M3M बिजनेस पार्क जो अभी रेडी हो रहा है और M3M अरबाना बिजनेस पार्क जहाँ पे ऑलरेडी वो लीज कर चुके हैं ऑफिस स्पेसेस डिलॉयट को और हिंदुस्तान टाइम्स को. उसके अलावा जस्ट एडजेसेंट टू दिस कमर्शियल देयर इज़ अ प्रीमियम ए ग्रेड ऑफिस स्पेसेस जो AIPL ऑटोग्राफ बना रहे हैं एंड दे आर नॉट सेलिंग अ सिंगल इंच ऑफ AIPL ऑटोग्राफ ऑफिस स्पेसेस जो वो लीज करेंगे वन ऑफ द टॉप नॉच मल्टीनेशनल कंपनीज वन ऑफ द टॉप नॉच फॉर 500 मल्टीनेशनल कंपनीज दे विल लीज दैट AIPL ऑटोग्राफ फॉर इंक्रीजिंग देयर रेंटल इनकम. तो AIPL ऑटोग्राफ ऑफिस स्पेसेस का भी सारा क्राउड इलान एम्पायर कैटर करेगा बाई डिफॉल्ट. उसके अलावा M3M IFC की जो ऑफिस स्पेस की बिल्डिंग देख रहे हैं दैट इज़ वेरी vicinity to the Elan Empire plus AIPL Joy Gallery का जो office space है by the name of AIPL Statement वो भी पूरा sell नहीं कर रहे हैं. They are keeping 100% retaining 100% with themselves for keeping enhancing their rental income. तो अगर मैं कमर्शियल ऑफिस स्पेस के क्राउड की बात करूं तो M3M IFC के क्राउड को ये प्रोजेक्ट कैटर करेगा. उसके अलावा स्पेस बिजनेस पार्क के क्राउड को ये कैटर करेगा. देन AIPL जॉय सेंट्रल के सिग्नेचर टावर के ऑफिस स्पेस को ये कैटर करेगा. AIPL जॉय गैलरी स्टेटमेंट के ऑफिस स्पेसेस को ये कैटर करेगा. देन M3M कॉस्मोपॉलिटन के ऑफिस स्पेसेस को भी ये कैटर करेगा. और प्लस आसपास की जो जेंट्री है MR मार्बेला विलास IREO स्काईऑन देन योर BBTP टाउनशिप देन योर IREO विक्ट्री वैली देन योर M3M गोल्फ एस्टेट देन ट्रम्फ टावर लैटिट्यूड प्लस द बिग जेंट्री कमिंग ऑन द अनदर साइड ऑफ द रोड बिकॉज दे डोंट हैव द सच गुड मॉल इन दैट एरिया टू डू द शॉपिंग और टू डू द रिटेलिंग इन दैट एरिया. सो इट विल ऑल्सो कैटर द एंटायर जेंट्री ऑफ द निर्वाणा कंट्री ऑल्सो एंड प्लस हाउ कैन वी फॉरगेट द पीपल लिविंग ऑन द सोना रोड. सो सोना रोड की भी जेंट्री को ये कैटर करने की प्रॉक्सिबिलिटी रखता है बिकॉज नियरेस्ट की अगर हम बात करें तो दिस इज ऑल्सो द नियरेस्ट मॉल विच कैटर्स दैट जेंट्री बिकॉज अगर हम आगे जाके हम राइट हो जाते हैं तो दिस इज ऑल्सो द रोड विच हिट्स द सोना रोड. तो दिस इज़ द परफेक्ट प्रोडक्ट. अगर हम इस प्रोडक्ट के ओवरऑल लोकेशन की बात करते हैं तो ठीक सामने 84 मीटर की रोड है. 84 मीटर के ठीक बाद आपकी सर्विस लेन है और सर्विस लेन के बाद ये पूरा प्रोजेक्ट Elan Empire स्टार्ट हो जाता है विद अ क्लियर कट लैंड पार्सल. नो एम्बिग्यूटी नो विलेज नथिंग इज इन बिटवीन. पूरा का पूरा जो लैंड पार्सल है दैट इज़ अ क्लियर कट लैंड पार्सल ऑफ Elan Empire. तो जेंट्री मैंने आपको बता दी है कि इट इज़ अ हाईली डेंस पॉपुलेटेड एरिया. द लोकेशन इज़ अ प्राइम और 3 साल के अंदर इस प्रोजेक्ट का पोजीशन है. जब तक इसका पोजीशन होगा तब तक M3M IFC AIPL जॉय सेंट्रल का ऑफिस स्पेस टावर AIPL सिग्नेचर AIPL जॉय गैलरी का ऑफिस स्पेस टावर AIPL स्टेटमेंट देन योर AIPL ऑटोग्राफ ये सारे कमर्शियल ऑफिस स्पेसेस रेडी हो चुके होंगे. ट्रम्फ टावर का पोजीशन हो चुका होगा. M3M स्काई सिटी M3M डीओ हाइट्स M3M हाइट्स का भी पोजीशन हो चुका होगा. प्लस इन द नियर बाई विसिनिटी IREO अपटाउन IREO विक्ट्री वैली एंड IREO कॉरिडोर्स इन सब का भी पोजीशन हो चुका होगा. तो मेरे अकॉर्डिंग यू शुड इन्वेस्ट इन दिस प्रोडक्ट इन द पेमेंट प्लान ऑफ 50-50 के पेमेंट प्लान में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए. अभी इनॉग्रल ऑफर्स चल रहे हैं इनॉग्रल डिस्काउंट चल रहा है. ग्राउंड और लोअर ग्राउंड फ्लोर पे 5000 का डिस्काउंट चल रहा है. वी कैन मीट एंड डिस्कस एंड आई जस्ट अपडेटेड ऑल द थिंग्स इन माई वीडियो ऑल्सो. तो यू शुड इन्वेस्ट इन दिस प्रोडक्ट. बहुत ही क्लियर कट लैंड पार्सल है. लोकेशन बहुत प्राइम है. और अगर हम Elan के बैक साइड के पोर्टफोलियो की बात करें तो Elan पैराडाइज इज ऑल्सो 80% सोल्ड आउट विच इज़ इन सेक्टर 50 विच इज़ इन निर्वाणा कंट्री. देन Elan एपिक इज 100% सोल्ड आउट विच इज़ इन सेक्टर 70A विच इज़ अगेन ऑन 84 मीटर वाइड रोड. Elan टाउन सेंटर इज ऑल्सो अ डिलीवर्ड प्रोडक्ट. Elan टाउन सेंटर इज बैंग ऑन सेक्टर 67 ऑन द सोना रोड विच इज़ इन फ्रंट ऑफ आर्य मॉल. इट इज़ ऑल्सो द डिलीवर प्रोडक्ट फ्रॉम द MR पोर्टफोलियो फ्रॉम द Elan पोर्टफोलियो. उसके अलावा Elan का मर्कैडो विच इज़ बैंग ऑन सेक्टर 80 इट्स ऑल्सो अ डिलीवर्ड प्रोडक्ट. तो उसके अलावा एक और प्रोडक्ट है Elan का मिरेकल माइल विच इज़ इन सेक्टर 84 इन फ्रंट ऑफ क्रुसुमी सिटी. जापान का सबसे बड़ा जो ग्रोथ कॉरिडोर है क्रुसुमी सिटी उसके सामने वो प्रोजेक्ट है एंड दैट इज़ ऑल्सो गोइंग टू बी डिलीवर्ड इन 1 year टाइम ड्यूरेशन. तो अगर हम बैकग्राउंड की बात करें Elan के सारे प्रोडक्ट्स टाइमली डिलीवर्ड हैं. टाइमली कंस्ट्रक्शन चल रहा है टाइमली लॉन्च हुए हैं टाइमली सेल हुए हैं और टाइमली ही हैंडओवर भी हुए हैं. तो अगर आप इन्वेस्टमेंट के लिए देख रहे हैं फॉर दिस प्रोडक्ट ऑफ Elan Empire
तो एज पर माई शॉप डील रिकमेंडेशन दिस इज अ हाईली रिकमेंडेड प्रोडक्ट. यू कैन लुक अप द एंटायर विसिनिटी, यू कैन लुक अप द एंटायर कैचमेंट एरिया. सो लगभग आपका 1 crore से टिकट साइज स्टार्ट हो जाता है. कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो 2 levels का बेसमेंट है. लोअर ग्राउंड ग्राउंड फर्स्ट पे आपका रिटेल आता है, उसके बाद सेकंड फ्लोर पे फूड कोर्ट ब्यूरी रेस्टोरेंट्स हैं एंड थर्ड फ्लोर ऑनवर्ड्स आर द ऑफिस स्पेसेस. दे आर द प्रीमियम ए ग्रेड ऑफिस स्पेसेस विच विल बी लीज्ड टू वन शॉट ब्रांड और द सुपर लग्जरी कोवर्किंग स्पेसेस लाइक वी वर्क, लाइक द एग्जीक्यूटिव सेंटर, बिकॉज सच टाइप ऑफ कोवर्किंग स्पेसेस लुकिंग सच टाइप ऑफ कैचमेंट एरिया एंड सच टाइप ऑफ लोकेशन, बिकॉज द पीपल द 120 नेशनैलिटीज विच आर रिसाइडिंग इन द M3M गोल्फ स्टेट, दे ऑल्सो नीड अ कोवर्किंग टाइप ऑफ थिंग इन फ्रंट ऑफ दैम इफ दे नीड टू स्पेयर सम टाइम विद द स्टार्टअप्स और सम न्यू इनोवेशन दे वुड लाइक टू गेट इट डन. सो ऑफिस स्पेस इज ऑल्सो द प्राइम रिक्वायरमेंट विद इन द करेंट टाइम ड्यूरेशन. तो आप अगर इन्वेस्ट करना चाहें तो यू हैव द ऑप्शन ऑफ द लोअर ग्राउंड फ्लोर, जिसमें आप हाइपर मार्केट या फिर आप यू कैन इन्वेस्ट इन द लोअर ग्राउंड फ्लोर रिटेल्स अगर आप कोई ब्रांड के साथ जाना चाहते हैं, बिकॉज रिटेल के अंदर सबसे ज़्यादा रिटर्न आता है, ROI सबसे ज़्यादा आती है एंड रिस्क भी सबसे ज़्यादा रहता है बिकॉज आपका मेंटेनेंस स्टार्ट हो जाता है. जो ऑफिस स्पेसेस हैं वो बहुत जल्दी लीज हो जाते हैं, फूड कोर्ट बहुत जल्दी लीज हो जाते हैं, हाइपर मार्केट और सुपर मार्केट बहुत जल्दी लीज हो जाते हैं. सो वहाँ पर कोई रिस्क नहीं रहता है. तो ऑफिस स्पेसेस डज नॉट हैव एनी रिस्क, फूड कोर्ट डज नॉट हैव एनी रिस्क, हाइपर मार्केट डज नॉट हैव एनी रिस्क. रिटेल में हो सकता है थोड़ा सा टाइम लगे, हो सकता है लीजिंग आपकी 2 महीने में हो जाए, हो सकता है आपकी 6 महीने में लीजिंग हो जाए. तो थोड़ा सा आपको, अगर आप फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर हैं तो आपको पेशेंस रखना पड़ता है रिटेल के अंदर. ऑफिस स्पेस में आपका ज़ीरो रिस्क है, फूड कोर्ट में आपका ज़ीरो रिस्क है. फूड कोर्ट एक ऐसी चीज़ है जो चलेगा ही चलेगा. यू कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ स्विगी, जोमैटो, एवरीथिंग, कुछ भी हो, द पीपल कैन नॉट लीव द ईटिंग हैबिट्स. सो बाय डिफॉल्ट द फूड कोर्ट is one of the most safest product and one of the most successful product if you are investing as in commercial reality first time in the market. So I recommend hypermarket you can look up, you can look up the office spaces, you can look up the food court, restaurant or brewery. These are the one of the safest. If you want a good rental, if you want a good capital appreciation, then by default you should have the capability of taking a risk in the retail shop. वहाँ पे leasing जल्दी भी हो सकती है, थोड़ा सा time भी लग सकता है, आपको थोड़ा patience रखना पड़ेगा, but हाँ ये sure है कि capital appreciation आपको by default मिलेगा. अब थोड़ा सा हम discuss कर लेते हैं about the price comparison of the product. अगर हम M3M IFC के ग्राउंड फ्लोर की रिटेल की बात करें तो लगभग 45,000 का रेट चल रहा है M3M IFC के ग्राउंड फ्लोर का रिटेल का. अगर हम बात करते हैं AIPL जॉय सेंट्रल की तो लगभग 37,000-38,000 का ग्राउंड फ्लोर का रिटेल का प्राइस चल रहा है फॉर द AIPL जॉय सेंट्रल का. अगर हम जॉय गैलरी की बात करें तो लगभग 35,000 के आसपास जॉय गैलरी की ग्राउंड फ्लोर का रिटेल का प्राइस चल रहा है. अगर हम बात करें ऑफ द पास प्रोडक्ट विच दे ऑलरेडी बीन डिलीवर्ड बाई AIPL जॉय स्ट्रीट विच इज़ इन सेक्टर 66 इन फ्रंट ऑफ M3M मर्लिन, तो उनका ग्राउंड फ्लोर रिटेल लॉन्च हुआ था 17,000 पे और आज की डेट में वो ट्रेंड कर रहा है 40,000 to 45,000 पर स्क्वायर फिट के अकॉर्डिंग. अगर हम बात करें M3M अरबाना के ग्राउंड फ्लोर रिटेल की तो वो लॉन्च हुआ था लगभग 15,000 पे और आज की डेट में इट इज़ ऑल्सो ट्रेंडिंग बिटवीन 40,000 to 45,000 पर स्क्वायर फिट. तो ग्राउंड फ्लोर ने हर इन्वेस्टर को सबसे ज़्यादा कैपिटल एप्रिसिएशन दिया है बाय डिफॉल्ट. तो वी आर स्पीकिंग अबाउट दैट प्रोडक्ट विच आर एट द बैक एंड दिस इज़ द प्रोजेक्ट विच इज़ एट द फ्रंट. सो माई शॉप डील रिकमेंड दिस प्रोडक्ट 100%. यू शुड इन्वेस्ट इन दिस प्रोडक्ट इन द MR पोर्टफोलियो ऑफ एलान एम्पायर. यू कैन कॉन्टैक्ट ऑन माई नंबर टू नो मोर. लेट्स हैव अ कप ऑफ कॉफी टुगेदर टू डिस्कस मोर इन डिटेल एंड लेट्स इन्वेस्ट इन द गुड़गांव पोर्टफोलियो मार्केट, बिकॉज इन द लास्ट 1 month ऑल द बिल्डर्स हैव स्टार्टेड रिवाइजिंग द प्राइसेज इंक्लूडिंग द DLF, द कॉन्शियंट, द MR, द M3M, द गोदरेज प्रॉपर्टीज, द शोभा, एवरी बिल्डर, बिकॉज द इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इन द गुड़गांव मार्केट इज डूइंग एट अ वेरी फास्ट पेस. आइदर यू टेक एन एग्जाम्पल ऑफ द्वारका एक्सप्रेस वे और यू टेक एन एग्जाम्पल ऑफ सोना रोड और एनी ऑफ द क्लोज विसिनिटी. सो एवरीथिंग इज डूइंग एट अ वेरी फास्ट पेस. सो एलान एम्पायर इज अ हाईली रिकमेंडेड प्रोडक्ट फ्रॉम द माई शॉप डील पोर्टफोलियो. 4-star रेटिंग आई एम गिविंग टू दिस प्रोडक्ट बिकॉज ऑफ द लोकेशन, बिकॉज ऑफ द आर्किटेक्ट, आरकॉप आर्किटेक्ट एंड UHA लंडन आर्किटेक्ट, बिकॉज ऑफ द सुपर लग्जरी डिजाइन बाय द गोल्डन लाइन्स एट द फ्रंट एज, ब्रिंगिंग द टॉप नॉच ब्रांड, द टॉप नॉच लोकेशन, नो हिंड्रेंस, नो प्रॉब्लम, नो विलेज, नथिंग इज इन बिटवीन द लैंड पार्सल, एब्सोल्युटली क्लीन एंड क्लियर लैंड पार्सल एंड द प्राइमेस्ट कैचमेंट एरिया. तो इन 4 reasons की वजह से आई विल गिव इट अ 4-star रेटिंग.
एंड यू शुड इन्वेस्ट इन दिस प्रोडक्ट. थैंक यू सो मच फॉर हैविंग द व्यू ऑफ दिस वीडियो, हैविंग लाइकिंग. प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई शॉप डील यूट्यूब चैनल टू नो मोर अबाउट सच अपडेट्स. विल मीट यू सून इन माई अनदर वीडियो. सो दिस साइड अंकित मलिक साइनिंग ऑफ. थैंक यू सो मच एवरी वन. विल मीट यू सून इन माई अनदर वीडियो.